राजू और आज का वीडियो में दिखाएंगे एक बाइंडिंग बर्ड्स का जब होता है, बर्ड्स बहुत प्रॉब्लम में पड़ जाता है और बर्ड्स का बॉडी में बहुत पेन होता है और वो फ्लाइंग वगैरह चल नहीं सकती है और वो नीचे में आकर बैठ जाते हैं। जो बर्ड्स का बॉडी में विटामिन कैल्शियम का कमी में एक होता है, तो सभी बर्ड्स का होता है, बजी स्पैरो, कोकाटेल, फिंच, जावा स्पैरो, लव बर्ड्स, तो सभी बर्ड्स का एक प्रॉब्लम आ जाती है कभी कभी। तो जो बर्ड्स मोटा हो जाती है उस बर्ड्स का बेसिकली एक प्रॉब्लम आ जाती है और ये होने से एक प्रॉब्लम, एक बाइंडिंग प्रॉब्लम बर्ड्स का बॉडी में आने से बर्ड्स का लेग्स, विंग्स काम करना छोड़ देते हैं, वो पैरालाइज जैसा बन जाते हैं और आपको बर्ड्स को एबनॉर्मल जैसा दिखने को मिलेगा। तो आपको पहला दिन से आपको पता करना है और जल्दी जल्दी आपको ट्रीटमेंट करना चालू कर देना होगा, नहीं तो बर्ड्स मर भी सकता है। और कुछ फ्रेंड्स इसको प्रेशर करके एग को बार कर देते हैं। तो बड़ा वाला चिड़िया, कोकाटेल, लव बर्ड्स, बजी स्पैरो तो ठीक है, छोटा चिड़िया के लिए ये बहुत प्रॉब्लम हो जाता है और बाद में वो चिड़िया मर जाते हैं। तो आपको कौन सा मेडिसिन यूज करना होगा एक बाइंडिंग प्रॉब्लम के लिए, वही इस वीडियो में दिखाएंगे। तो आशा रखते वीडियो पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्टार्टिंग से एंडिंग तक देखते रहना। मेरे हिसाब से आपको डॉक्टर के पास जाना ही अच्छा होता है। जिस लोगों का पंचायत इलाका में रूम है, वो उनका वीडियो में और म्यूनसिपालिटी में डॉक्टर रहता है एनिमल का, तो मेरा हिसाब से आपको डॉक्टर का पास जाना ही ठीक ठाक होगा। और नहीं तो प्रेशर करने का बाद आपको बर्ड्स का बॉडी का अंदर वो एग्स फट जाए तो वो बर्ड्स आपका मर भी सकता है। तो मेरा हिसाब से डॉक्टर के पास जाना ही अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स, पहले आपको मेडिसिन अप्लाई करके देखना होगा। मेडिसिन अप्लाई करने से आपको 3-4 घंटे का अंदर वो एग्स ले कर देता है और वो एग्स ले करने का बाद बर्ड्स पूरी ठीक ठाक हो जाता है। तो आपको करना क्या है, पहला दिन देख के पता करना है और मेडिसिन आपको अप्लाई करना होगा और मेडिसिन अप्लाई करने के बाद वो बर्ड्स 3-4 घंटे का अंदर अंडे ले कर देगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेडिसिन दिखाई दे रहा है, पाल्साटिला 30 है। मैं घुमा के एक बार दिखा देता हूं। पाल्साटिला 30 ये हैनीमैन फार्मेसी से आपको मिल जाएगा। ये एक होम्योपैथी मेडिसिन है, आपको हैनीमैन फार्मेसी से मिल जाएगा। और मैंने छोटा वाला फाइल खरीदा हूँ, ये हर टाइम पे जरूरत नहीं होता है ये मेडिसिन, तो इसलिए मैं छोटा फाइल खरीद के रखा हूँ। और जब बर्ड्स का बॉडी में एक बाइंडिंग होता है, बर्ड्स का बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन होता है और उसका लेग्स, विंग्स वगैरह काम करना छोड़ देते हैं और वो नीचे में आकर बैठ जाते हैं। तो आपको देख के पता करना होगा। देख के पता करने के बाद आपको ये मेडिसिन आपको अप्लाई करना होगा। और पहले का बाद बर्ड्स बहुत डर जाते हैं, बर्ड्स प्रेशर करता है मगर वो एक ले नहीं होता है। तो इस मेडिसिन मैं कैसे यूज करूंगा वो ही इस वीडियो में दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं किस तरह इस मेडिसिन को यूज करता हूं आपको दिखा देता हूं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो मैंने एक बर्तन पे 50 ml 60 ml पानी लिया हूं और जो पाल्साटिला 30 है उस पानी का साथ मिलाऊंगा। 4 बूंद 5 बूंद मिलाऊंगा। 4-5 बार टोकने से वो पानी में गिर जाएगा और अच्छे से मिक्स कर लेना। मैं जैसे मिक्स करता हूँ वैसे ही आप मिक्स कर लेना और फीमेल बर्ड्स को पकड़ के आप उसका मुंह पे एक बूंद दे देना। वैसा देने से वो फीमेल बर्ड्स का एक बाइंडिंग प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। 3-4 घंटे का बाद वो अंडे को ले कर देगा और कंप्लीटली वो बर्ड्स ठीक ठाक हो जाएगा। और बर्तन में जो पानी है उसको अलग केज में रख के ये पानी को उस केज का अंदर दे देना। तो फ्रेंड्स, आशा रखते हैं सभी फ्रेंड्स को ये वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज वीडियो को एक लाइक करना, आपका फ्रेंड्स का सब शेयर करना। और फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे नया हो तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
तो फ्रेंड्स मिलते हैं और भी मजेदार वीडियो, मजेदार टॉपिक लेकर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहना राजू पेट्स।